ये वायरल पेरी पेरी अकॉर्डियन पोटैटोज घर पे बना सकते हो मात्र 20 रुपए में। सबसे पहले एक बड़े आलू के दोनों किनारे काट कर इसे रेक्टेंगल शेप में कट कर लेंगे। अब 2 स्टिक्स की मदद से इसे पहले वर्टिकल और फिर पलटकर स्लैंट कट्स लगा लेंगे ताकि परफेक्ट अकॉर्डियन शेप बन जाए। अब इसके ऊपर अच्छी मात्रा में कॉर्नफ्लावर, पेरी पेरी मसाला और स्वाद अनुसार नमक डाल के इसे दोनों तरफ से कोट कर देंगे। फिर इसे फुल फ्लेम पर रिफाइंड ऑयल में गोल्डन और एक्स्ट्रा क्रिस्पी होने तक डीप फ्राई कर लेंगे। आखिर में तंदूरी मेयोनीज स्प्रेड करके अपनी फेवरेट ड्रिंक के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। और हाँ, ऐसी वायरल रेसिपीज और इनके बिहाइंड द सीन्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।